अंकुश जी आपके फरमाइश पर प्यारा सा रिंगटोन लेकर आए हैं। रिंगटोन अगर आपको पसंद आएगा तो इस वीडियो को कमेंट में अपना नाम लिखिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो चलिए अंकुश जी आपके लिए रिंगटोन स्टार्ट करते हैं। अंकुश जी आपका कॉल आया है, प्लीज़ पिकअप द कॉल। मिस्टर अंकुश प्लीज़ पिकअप द कॉल। अंकुश जी को आपको बार बार कॉल कर रहा है पर आप कॉल नहीं उठा पा रहे हैं। प्लीज़ एक बार कॉल उठाकर बात करें। मिस्टर अंकुश प्लीज़ पिकअप द कॉल। अंकुश जी आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है, एक बार कॉल उठाएं और बात करें और जाने कौन कॉल कर रहा है।